दोस्तों, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया में मुझे 3 चीज़ें बहुत पसंद हैं, और जो चीज़ें मुझे पसंद हैं वो मेरे रब को भी बहुत पसंद है। नंबर 1, आपने इरशाद फरमाया कि मुझे खुशबू बहुत पसंद है। नंबर 2, आपने इरशाद फरमाया कि मुझे नमाज बहुत पसंद है। और तीसरी चीज़ जो आपने इरशाद फरमाई कि नेक बीवी भी अल्लाह ताला की तरफ से दुनिया में नेमत है, क्योंकि नेक बीवी दुनिया में आपका बहुत बड़ा